बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक कुक विद शगुफ्ता। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए न्यू डिश लेकर आई हूँ जिसका नाम है चिकन के वाउंटाउन। चलिए आइए बनाना शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें सबसे पहले चाहिए 1 कप कीमा चिकन का है, बारीक पीसा हुआ है। हाफ टी स्पून नमक चाहिए, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च चाहिए। हाफ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च चाहिए। 1 टीस्पून सोया सॉस चाहिए। मांडा पट्टी चाहिए। मांडा पट्टी का लिंक मैं आपको ऊपर भी दे रही हूँ और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। और मांडा पट्टी को जोड़ने के लिए लई चाहिए, जिसमें मैंने 1 टीस्पून मैदा लिया था और थोड़ा सा पानी लिया था और इसे अच्छी तरह से पका लिया था। सबसे पहले हम कीमे में नमक शामिल करेंगे। पिसी हुई लाल मिर्च शामिल करूंगी। पिसी हुई काली मिर्च शामिल करूंगी। सोया सॉस डाल दिया। अब अच्छी तरह से चम्मच की मदद से कीमे को सारे मसालों में मिक्स करेंगे। ये देखें अच्छी तरह मिक्स हो गए। अब हमने ये मांडा पट्टी ली, इसकी दोनों किनारों पे अच्छी तरह से ये लगाया। ये देखें लेई लगा दी मैदे की जो हमने बनाई थी। अब थोड़ा सा हम उंगली की मदद से कीमा लेंगे। सेंटर में रखा है कीमा। अब ये किनारा हम दूसरे किनारे से जोड़ देंगे। ये इस तरह बनाएंगे। ये देखें अब एक किनारे के नीचे लगाएंगे हम मैदा, एक किनारे के ऊपर लगाएंगे। ये इस तरह करेंगे और ये देखें कश्ती नुमा सीप की तरह बन गया ये वाउंटाउन। ये देखें कितनी आसानी से तैयार हो गया। ये देखें हमने सारे बना लिए वाउंटाउन। अब मैं इनको फ्राई करती हूँ। एक कढ़ाई में हमने ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही हल्का सा गर्म होगा हम एक एक करके वाउंटाउन डालेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी बनाई हुई डिशेस किस तरह की लगती हैं। अगर आपको मेरी डिशेस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। लाइट गोल्डन कलर के हम निकाल लेंगे। जैसे ही नीचे से पकने लगेंगे और वाउंटाउन ऊपर आएंगे, हम चम्मच नहीं चलाएंगे बल्कि ये इसी तरह बर्तन को हिलाएंगे जिस बर्तन में हमने डाले हुए हैं। जब दोनों साइड से अच्छे से हल्के से गोल्डन से कलर के हो जाएंगे तो हम चम्मच चलाएंगे। हमें इसी तरह के चाहिए। अब हम निकाल लेंगे। ये देखें लाइट गोल्डन कलर के माशाल्लाह बहुत मज़ेदार बने हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहे हैं। इसी तरीके से आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फीडबैक ज़रूर दें। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब के लिए आपकी स्क्रीन के सेंटर में सब्सक्राइब का बटन है, उसको क्लिक कर दें जो कि बिल्कुल फ्री है। अपना ख्याल रखिएगा।